एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो हाउ यू, आई होप यू आर डूइंग गुड। और राधे राधे सभी को। तो मैं अभी घर से अपना व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। अभी घर पे ही हुआ, मतलब मम्मी के पास, और खाना खा रही है। अभी लेट होगी खाना खाने में। अभी 12:15 के आसपास का कुछ टाइम हो रखा है, क्योंकि मैंने थायराइड की दवाई मैं सुबह लेनी भूल गई। फिर मैंने ली है वो 10:30-11 बजे। फिर उसके बाद मैं नहाई धोई, तो मैंने कहा एक ही बार बाद में खाना खा लूँगी। ब्रेकफास्ट मैंने किया नहीं है, अभी चाय भी नहीं पी। और इस कान से मुझे अभी भी कुछ नहीं सुनाई दे रहा, पता नहीं क्या दिक्कत हो रही है। दवाई ले रही हूँ, सब कुछ कर रही हूँ, लेकिन आराम कुछ नहीं हो रहा। देखते हैं, पहले फटाफट से कुछ खा लेते हैं, फिर छत पर बैठेंगे धूप सेकने के लिए। अब हम पियेंगे छत पे बैठ के चाय। ये रही मेरी चाय, और इधर हमारे लड्डू माता, छोटे छोटे हमारे लड्डू माता बैठे हुए धूप में। ये वो डाल लो। पागल हो गए, कुछ बना लो इसके लिए, खाएगा लो है। पनीर में भी आलू डलवा लिया करना। वो पनीर है, तो बासी है। ऐसा प्लॉट देखना चल रहा है आज, बहुत दिन हो गए, क्या पता बनी है वहाँ पे। आपकी रोटी बना रही, उसकी बना रही है। पता नहीं चल रहा। ये रख लो कढ़ाई, इसमें डाना छोड़ दिया है। पंजाब गए हो तो जाते हो उसके घर, रुकेगा। हाँ, ट्रेन में खाना मंगवा लियो। उधर वीडियो बना रही आंटी की बैठ के कि आंटी बहुत स्वाद आती देखो जो काटता रही उसके ना, जो ना जाता कमरे में जाओ है। अच्छा। देख कहा जाए। अच्छा, और बहन उसकी छोटी 2 दिन तो एफसी में रही अब ठीक है। और अब तो उसके पास ही सो है। अच्छा, उन्होंने सोच रही होगी वो कहाँ से आ गया। ना हॉस्पिटल में भी गई थी, बस उस दिन रात को ही तो नहीं, अगले दिन हॉस्पिटल में गए थे। अच्छा, खैर खुशी की बात है भाई, सब बड़े बड़े इतने साल बाद वो घर में छोटा बच्चा पड़दादी बन गई। डॉक्टर ने भी गई, मर गया। शाम को फिर घर पे नितिन आ गया था इनविटेशन देने के लिए। किस चीज़ का इनविटेशन, ये भी आपको आगे पता लग जाएगा वीडियो में। 2 hours later. तो यहाँ पे अभी मैंने सूजी भिगो के रख दी थी पानी में। वैसे तो दही डालते, लेकिन मैंने नहीं डाली थी, सबको जुकाम हो रखा था इस वजह से। और फिर जो भी वेजीज मैंने डाली थी, लाइक शिमला मिर्च, टमाटर, थोड़ी सी हरी मिर्ची और मटर बॉईल करके रखी हुई थी मम्मी ने, तो मैंने इसमें मटर भी ऐड कर दी थी। आप अपने हिसाब से गाजर और पत्ता गोभी वगैरह जो कुछ भी हो डाल सकते हो। तो मेरे पास जो जो वेजीज अवेलेबल थी मैंने सब ले ली थी। और फिर अब बनाएंगे अपना उत्पम ही बोलते हैं शायद इसको। इसमें मैंने ज़्यादा कुछ मसाले नहीं डाले, सिर्फ नमक डाला है और हल्का सा मसाला। अब एक नॉन स्टिक तवा लेके उसके ऊपर इसको फैला देंगे। ज़्यादा चौड़ा नहीं करना, नॉर्मल साइज़ रखना है आपको। बाकी आप साइज़ अपने हिसाब से बड़ा छोटा कर सकते हो। उसके ऊपर सारी वेजीज फैला देंगे जो भी है, और उसको ढक के रख देंगे, पक जाएगा। फिर ये 2-3 मिनट में ही पक जाते हैं, इसको पलट के अपना अच्छे से सेक लेंगे। तो ये एक देख लो आप कितना अच्छे से रेडी हुआ, बिल्कुल क्रिस्पी गरम गरम। देख लो हम लोग खा रहे हैं वेजिटेबल डाल के, और ये देख लो सूखी सूजी सूखे का पनीर नहीं है। पनीर के साथ। मम्मी कैसे लगे? बेकार। वाह, हमारे लड्डू माधव को भी अच्छे लगे। आपने इनके मुंह पे क्या लगा दिया? छोले भटूरे। चंदन, कुछ बनाना सीख ले। हर्षित अब अपना कुकिंग चैनल खोलेगा। सब्जी उतार दी, थोड़ी सॉस दे दे विशु। उतर गई ले, उतार दी ना मेरी शिमला मिर्च और टमाटर। आए रुक जा, सुन ले एक बार। जैसे कि सबको पता है कि मुझे बहुत घनघोर खांसी हो रखी है, तो उस घनघोर खांसी के अलावा नीचे वाली आंटी ने बताया ये पीपल, मतलब ये पीपल लिया है। इसके अंदर ही मैं दिखाऊंगी, मसाला सा दिख रहा है ना आपको, ये चाट मसाले जैसा। ये है पीपल की लकड़ी का, मतलब पीपल की लकड़ी को पीस रखा है, या फिर मुझे नहीं पता भून के पीस रखा है, कच्चा पीस रखा है। और इसके साथ हम मिलाएंगे ये शायद भी नीचे वालों का ही है।
क्योंकि नीचे सबको खांसी रखी है ना, तो इसलिए उनके घर शायद अवेलेबल, हमारे घर से हम मेरे को ही खांसी है तो इसलिए हमारे घर शायद अवेलेबल नहीं है। हमने उनका बोरो कर लिया 2-4 दिन के लिए। क्या थप्पड़ मार दूंगी। मेरी फेवरेट जैकेट है, इसके अंदर ठंड नहीं लगती। ये सेकंड हैंड है, ये थर्ड हैंड है। ये उसके ससुर जी की है। पहले मन्नी ने पहनी, फिर मन्नी के पापा ने पहनी, फिर मन्नी ने पहनी, फिर मैंने पहनी। मतलब देखा जाए तो थर्ड हैंड है। तो अभी मैं इसको लूँगी, इससे आराम है। मेरा गले की ना बहुत ज़्यादा ख़राब हालत थी, मतलब ऐसे टकने में भी दिक्कत होती, लेकिन इससे मेरे गले में बहुत आराम हुआ है। तो तुम्हें किस तरह का कंटेंट चाहिए वीडियो के लिए, फिर मैं वैसा ही बनाऊंगी। बकवास करिए। तो लेकिन इसके बाद इसको लेना कैसे मैं भी आप लोगों को बता देती हूँ। लेकिन इसे लेने के बाद हमें खाना पीना कुछ नहीं करना, कम से कम 1 से 1.5 घंटे तक। 2-3 घंटे भी रख लोगे तो बहुत अच्छी बात है। थोड़ी सी मिर्ची लगती है गले में, लेकिन मज़ा आता है, आराम हो जाता है इसमें। फिर उसके बाद मोमोज खाओ। बदतमीज है, इसकी बात मत सुनो। अरे पानी ले ले अपना। पहले मैं पानी पी लेती हूँ, क्योंकि फिर लेंगे अपना आंवला कह रही हूँ, पीपल। ये देखो 1 चम्मच में शहद निकाल लिया, और ये पीपल। अब इसको थोड़ा करेंगे गरम, हल्का हल्का गरम करेंगे, बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है, ये तो जल जाएगा। ये कितने अजीबोगरीब प्राणी है हमारे घर के अंदर। ये हमारा पीपल को मिक्स कर लिया हमने शहद के अंदर। कोई सोचेगा पीपल भी खाने की चीज़ है। मैं भी चौंक गई जब आंटी ने बताया, लेकिन यस इट वर्क्स वेरी वेल। बदबू उठा रही है। जो बंदा 4 दिन से नहाया ना, तो बदबू उठेगी। और क्या तू अपनी मत बताया कर, रोज रहा हूं मैं तो आज भी नहाई थी, अभी तो मैंने जैकेट पहन गया। तेरे से पहले नहा लिया था मैं। बोल मत। सो के नहीं उठती जब मैं नहा लूं। मिर्च लगती है इसके अंदर बहुत। इसको ले लेंगे दोस्तों। 12 बजे तो सो के उठाए। मत कर दा, चल। थप्पड़ ऐसा मार दूंगी ना। तो फाइनली मैंने अपना पूरा पीपल खा लिया है, चाट लिया। अब मैं जा रही हूँ सोने के लिए। बेड पे गिर गया ना तो तोड़ दूंगी मैं। अब मैं आप लोगों से मिलूंगी सीधा सुबह। The next day. गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो ये रहा हमारा नाश्ता पानी, ये रही चाय, और ये रहे 2-3 बिस्किट हाइड एंड सीक के। मम्मी ने बनाई है, चाहे 1 आने की बनी है चाहे 2 आने की बनी, मम्मी ने बनाई है, मम्मी ने। तो चाय पीने के बाद मैंने सोचा कि चलो थोड़ा स्किन केयर कर लिया जाए। तो मैंने सोचा कि चलो मैं स्क्रब कर लेती हूँ। एम कैफीन का स्क्रब रखा हुआ था घर पे, तो मैंने वही कर लिया। उससे ना स्किन काफ़ी सॉफ्ट हो जाती है, एक्सफोलिएट हो जाती है, सारे डेड स्किन सेल अच्छे से निकल जाता है। और पीछे हर्षित घूमने कह रहा था कि मेरा भी कर दे। मैंने कहा अपने आप कर ले, मैं नहीं करूँगी। तो मैंने स्क्रब किया था, बस स्क्रब मैंने कर लिया, और फिर फेस वॉश भी कर लिया था थोड़ी देर बाद, और मॉइस्चराइजर भी लगा लिया। फिर भी मैं काली लग रही हूँ। इसको कोई ये बताए कि स्क्रब गोरे होने के लिए नहीं किया जाता है, अपनी स्किन को एक्सफोलिएट करने के लिए। मेरे मुंह पे झुर्रियाँ भर रही है, मेरे मुंह पे कुछ भी भर रहा हूँ, ठीक है, भर रहा है ना। बस स्क्रब करने से मेरे मुंह पे झुर्रियाँ भर गई है, और मैं काली हो गई हूँ, दिख भी नहीं रही हूँ। लाइट जलानी पड़ेगी। तो ना ही रही हूँ मैं, और मुझे इस कान से अभी भी सुनाई नहीं दे रहा है। हर्षि मेरे कान वाले डॉक्टर के दिखा ला। हम लोगों का है, हम लोगों का प्लान बन रहा है कहीं जाने का। कहाँ जाने का, जाएंगे तो पता लग जाएगा, नहीं जाएंगे तो मैं अभी से नहीं बताती, फिर बाद में बेइज्जती होती है। तो वैसे 5 फरवरी को मेरा भतीजा हुआ है, मतलब 5 फरवरी को भतीजा नहीं हुआ, भतीजा तो पहले होगा। 5 फरवरी को उसका प्रोग्राम है, तो वहाँ भी जाना है। उसके लिए भी थोड़ी शॉपिंग करके लानी है, अपने लिए नहीं, उस काके के लिए शॉपिंग करके लेके आनी है, उस बच्चे के लिए। थोड़ा मैं अपने लिए भी कुछ खरीद लूँगी, ठीक है। तो जाऊँगी मार्केट, देखती हूँ कैसे क्या प्लान बनता है। आगे वीडियो में आपको खुद ही पता लग जाएगा।